यदि आप खाने के दौरान छींकते हैं तो कभी कभी खाना आपकी नाक से बाहर आ सकता है। अब ऐसा इसलिए होता है क्योंकि आपके मुंह, नाक और गले में आपस में जुड़े रास्ते होते हैं। आमतौर पर आपकी सॉफ्ट पैलेट नाक के मार्ग को बंद कर देती है, भोजन को भोजन नली की ओर निर्देशित करती है, लेकिन छींक के दौरान नाक और मुंह से तेज हवा बाहर निकलती है। और अगर यह तब होता है जब निकलते आप समय सुपर सी खाना धकेलें। नाक के मार्गों में और सीधा बाहर निकल सकता है।